गाइस, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग निकल रहे हैं बृहस्पति कुंड पूर्व में, और ये सारे अपने कार में फ्रेंड रोहित भाई, पीछे स्वतंत्र भाई और नितिन भाई। हम सभी लोग लॉन्ग ड्राइव में निकल रहे हैं ऐसे लॉकडाउन पे, फुल मस्ती और एंजॉय करने के लिए। और अभी जस्ट बानो से निकले हुए हैं और आज का नज़ारा एकदम ज़बरदस्त होगा। जैसे अभी आपको पन्ना के पास का एक झरना दिखाया था, तो इस बार का भी नज़ारा एकदम अमेजिंग होने वाला है। तो अभी हम पहुंच करके हम आपको दिखाते हैं वहां का। और इसके पहले, बृहस्पति कुंड के पहले एक हनुमान जी का मंदिर है, जिसका गुड़े का हनुमान जी से बोलते हैं। नरैनी से कितना होगा? हाँ, नरैनी से 4 किलोमीटर पे आसपास। तो वहाँ भी बहुत अच्छा, बहुत भीड़ लगती है हर मंगलवार शनिवार को। तो बहुत ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है वहाँ पर। बाबा जी के दर्शन करते हुए बृहस्पति कुंड के लिए प्रस्थान करें। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। तो चलिए। आप ये बताओ, कुंड मतलब क्या कालींजर से कितना है? अरे यार, जब पहाड़ी गेड़ा पड़ता है 20 किलोमीटर। हाँ, पहाड़ी गेड़ा से पन्ना रोड में 7 किलोमीटर, कालींजर 27 किलोमीटर। कालींजर 27 किलोमीटर है बृहस्पति कुंड। कितना? ये बांदा का मेडिकल कॉलेज 65 है यहाँ से कालींजर। ये घोड़े के हनुमान जी, जहाँ से एक कुदरती पानी का स्थान बना हुआ है। घोड़े के हनुमान जी के पीछे का व्यू ये आप देख सकते हो। करवा देते हो यार। घोड़े के हनुमान जी की स्टोरी बताइए भैया। हमारे स्वतंत्र भैया बताएंगे घोड़े के हनुमान जी की स्टोरी। इनका रहस्य क्या है, यहाँ पर मंदिर क्यों स्थापना हुई, तो हमारे सत्येंद्र भाई बताएंगे। हाँ बताइए सत्येंद्र भाई। घोड़ा के हनुमान जी के जो इतिहास है वो हमारे बुजुर्ग लोग पूर्वज बताते हैं। अच्छा अच्छा। हनुमान जी की जो मूर्ति है वो एक पहाड़ को जो बर्तन बनाने का काम करता है। अच्छा। वो अपने लिए मिट्टी की खुदाई कर रहा था बर्तन बनाने के लिए। उसको मिट्टी अच्छा। की खुदाई में हनुमान जी की मूर्ति हाँ। प्राप्त हुई थी। अच्छा अच्छा। उसके द्वारा फिर उसको जो है स्थापना करी गई। उसको वहाँ मूर्ति को निकाल के उस कुंड से हाँ। वहाँ मूर्ति मिली थी उनको। अच्छा। और जहाँ से मूर्ति मिली थी वहाँ से जो हमारे पूर्वज बताते हैं, जो हमको नॉलेज में है, हाँ हाँ कि आज तक उस जगह से पानी का जो स्रोत है हाँ। वो अभी तक आज तक सूखा नहीं है। और हमें मतलब कई हजारों वर्ष हो गए। अच्छा अच्छा। कई वर्ष हो गए, लेकिन वहाँ पानी निकलता रहता है। अरे वाह। और जो बजरंगबली की जो मूर्ति है वो जो जिस हिसाब से हमने अनुमान किया और लोगों के द्वारा सुना, बड़े बुजुर्गों के द्वारा, कि मूर्ति जो है हर साल कुछ न कुछ अपना आकार मूर्ति का बढ़ रहा है। अच्छा अच्छा। यही इतिहास अपने यहाँ के हनुमान जी का बजरंगबली का। अच्छा अच्छा। तो काफ़ी अच्छा, मतलब यहाँ तो देखा जाए भगवान पे काफ़ी अच्छा स्थापना है। और यहाँ पर हर मनोकामना भी पूरी होती है। लोगों श्रद्धालुओं की उनकी मनोइच्छा पूरी होती है, जो भी बजरंगबली से उनकी आशाएं होती हैं। अच्छा, अभी जो हम लोग कुंड गए थे तो वो भी मतलब वही स्थान है ना? वही स्थान है जिस कुंड से जहाँ से मूर्ति प्राप्त हुई थी। अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा स्वतंत्र भाई, आपने हमको नॉलेज दिया इस मंदिर के बारे में। और अच्छा लगा, जानकारी होना चाहिए कि कहीं भी जाते हैं, देव स्थान भी जाते हैं
उस स्थान के बारे में हम लोग को अगर जानकारी नहीं है तो फिर कोई मतलब नहीं सही है। है। और आगे आने वाले जो भी अगर हमारा लौंडे बच्चे होंगे तुम्हारे। तो जैसे मतलब ओके, आप लोग भी आइए, बहुत ही दिव्य स्थान। लेकिन आज भगवान जी के दर्शन करने को नहीं मिले। लॉकडाउन हुआ है मंडे से। भगवान जी भी इस चीज को फॉलो कर रहे हैं लॉकडाउन को, कि कोई हमसे आके ना मिले। Don't be afraid, the shadows know me. Let's leave the world behind. Take me through the night, fall into the dark side. We don't need the light. ये कालिंजर फोर्ट है। अवैध किला है। इसका कोई राज अभी तक पता नहीं चल पाया ना। नहीं, यहाँ किसी का प्रशासन था, बोले कि चलो काम तो होते ही रहते हैं जो है, फिर भी चलेंगे, कोई सब नहीं। 2 किलोमीटर 4 किलोमीटर अंतर है। आज लॉकडाउन बंद है ना हो बे। हाँ, ये भी बात सही है। अगर गुजरेंगे तो देख लेंगे 4 किलोमीटर और। पूछ लेंगे ना फोन करके, आज कहे को अंदर घुसेंगे। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. अंधा मोड़। ये देख, अंधा मोड़ कहा था ना। अंधा मोड़ होते हैं, जलेबी मोड़ वहाँ मिलते हैं। उत्तराखंड में ज्यादातर जलेबी मोड़ है। ये अंधा मोड़ है। सामने से कौन सा वाहन आ रहा है तुम्हें पता नहीं चलेगा। ये देखो इसका मोड़ कैसे दिए। Fuel गेम में नहीं देखते them मोड़। to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. आप में पहुंचे पहले मंदिर के पास, तब दिखाई देता है। We'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ये देख सकते हैं मोड़ का डायरेक्शन भी कैसा दिया हुआ है, और ऐसी ही मोड़ हमको मिलने वाली है। ये देखिए, वाह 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 वाह। आहा, पर रहो। ये यही तो नज़ारा है। मोड़ है यहाँ पे, नहीं तो गाड़ी खड़ी करके आराम से यहाँ से ले सकते हो। यार ऊपर टॉप से यहाँ यार, बस यही है टॉप, खत्म बाकी है अरे अभी तो और। टॉप और है भैया ऊपर।
डांस लंगी डांस लंगी डांस लंगी लंगी। ये जैसा ये हमें पीछे छोड़ कर गया है, ये ऊपर टॉप में बसे हुए हैं। ले फोटो भी आ जाएगी। एक फोटो निकाल। ये हम लोग यहाँ से 3 किलोमीटर है बृहस्पति कुंड। पहुंच चुके हैं बृहस्पति कुंड और यहाँ से अभी ये व्यू का ऊपर का नज़ारा है, अभी हम लोग आपको दिखा रहे हैं। एक जबरदस्त नज़ारा, अमेजिंग, वाओ। ये आप देख सकते हैं, ये है नज़ारा बृहस्पति कुंड का। ये देखिए, जबरदस्त यार, सुपर्ब सुपर्ब, क्या नज़ारा यार, मज़ा आ गया देख करके दोस्त। एक देख से पूरा पहाड़ी, ये जहाँ से पानी गिर रहा है वहाँ का पूरा व्यू है। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत ही मज़ा आ रहा है देख करके। ये आप देख सकते हैं नीचे लोग भी नहा रहे हैं, ये देखिए। अभी हम लोग नीचे भी जाएंगे, ये तो ऊपर का नज़ारा आपको दिखा रहा है। अभी हम लोग नीचे भी जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको दिखाएंगे कि कितना ही ज़बरदस्त नज़ारा। वाह वाह, सुपर। सकते खतरनाक रास्ता, सभी लोग जा रहे हैं। ज्यादा मजा आएगी। वो लेके इधर फोन नहीं है ना मेरे पास, फोन दोस्त लिए है भाई। आराम से आना, बस निकल चलेंगे, मंजिल दूर नहीं है। फिर तुम बड़े चलो, घुस चले। देखिए हमारे बृहस्पति कुंड की रास्ता बड़ी कठिन और कष्टदायक। आज बियर गिल जैसे सरवाइव कर रहे हैं हम लोग भी। वाह, हम भी आए, मालूम तो चले कि कुंड आए हैं। चले जाओ जितनी नीचे तक नदी में आज बहुत अच्छा लग रहा है। डिस्कवरी में जैसा देखते हैं हम लोग वैसा ही सफर कर रहे हैं। ये हम अपनी मंजिल तक पहुंच चुके हैं। ये देखिए नज़ारा झील का, वाओ वंडरफुल। ये देखिए हीरा खोदने के वो बने हुए हैं, हीरा निकलने का। ये है हीरा यहाँ पर। भाई साहब एक नंबर यार, क्या बताऊँ नज़ारा। ये देखो मैंने घुमा के दिखा दी, ये सामने है वाटरफॉल। ये देखो डलिया रखी हुई है, ऐसे छाना जाता है यहाँ पर हीरा। क्या छाना जाता है? यहाँ पर हीरा, मिट्टी छानी जाती है, जो मिट्टी। वाह, ये बिल्कुल नज़दीक पहुँच गया बृहस्पति कुंड में। वाह, ओह फील इट, जबरदस्त यार, बहुत मज़ा आ गया, सुकून।
but there's no time for me. I've been flying from town to town. From बता नहीं सकता दोस्तों यार कितना मज़ा आ रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त। वाओ ज़बरदस्त भाई ज़बरदस्त, क्या नज़ारा है। फ़ोन की ऐसी तैसी तो हो रही है, लेकिन क्या करूँ, मजबूर हूँ भाई मैं। फ़ोन को नहीं देख रहा हूँ, क्या होगा, ख़राब होगा, लेकिन बस पिक लेने का मन नहीं बदला। बहुत ज़बरदस्त देख रहा हूँ नज़ारा। भी मैं फुहारा पे भीग करके आया हूँ, वहाँ पर का कैमरा भी गीला हो रहा था नज़दीक, और बहुत तेज़ फव्वारा जैसे बिल्कुल आ रहा था। ये देख सकते हैं यार, ज़बरदस्त। क्या बोलूँ मैं, सब नहीं निकल पा रहा बोलने के लिए कि बहुत ज़बरदस्त फील हो रहा है। आप देख सकते हैं, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. तुम्हारा पार्टी भैया, तुम्हारा का पार्टी भैया, चले लाएंगे कुछ तो मत चल। Tonight we will fly above the sky. We are heroes tonight. ये भैया पहाड़ों के किनारे किनारे काट कर रास्ता बनाई गई है। Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I've been flying from town to town.